हेलो गाइस, मैं हूं प्रतीक और ये है मेरा यूट्यूब चैनल बर्ड क्राफ्ट विद प्रतीक। तो ये है मेरे बनीज। तो आज मैं इनके लिए एक झूला बनाने वाला हूँ। ऐसे आपको कोई भी प्लांट कैसे लेना है उसके ब्रांच को ऐसे छील देना है, फिर उसमें से रोप ये आपके पैंट में इजीली होगा, उसको ऐसे ऐसे घुसा देना है। अगर वो नहीं घुस रहा तो ऐसे ये मेरा एक साइड हो गया और आपको ऐसा नीचे लट भी लगाना है तो ये ऐसे रहेगा मजबूत। तो आपको इस साइड में भी वैसे ही करना है, सेम प्रोसेस। यहाँ पे मैंने कैप से इसको कर दिया। ये मेरा थोड़ा उल्टा लग गया था इसलिए मैं इसको सीधा कर रहा हूँ। हो गया। फिर आपको ऐसे करना है। तो आपको ये भी चाहिए, आप इसे कीचेन या हुक भी दे सकते हैं, ऐसा होगा तो आपको इजीली कहीं पर भी मिल जाएगा। फिर आपको ऐसे ये हो गया, देखिए। फिर आपको इन दोनों को ऐसे पकड़ना है, फिर इसके बीच में से निकालना है। इस साइड में ऐसे निकाल लिया। फिर हमको यहाँ पर एक नट गिराना है, एक ही। तो जैसे कि आपने देखा, मैं नट लगा दिया तो हो गया ये रेडी। तो ऐसे आप इसको ऐसे लगा सकते हैं। तो अभी आप देखिए, मैं ऐसे लग रहा हूँ इसको। जाओ जा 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 जाता है हमारी। ये बहुत बदमाश है। तो इसकी जगह ये एक बार ऐसा लगेगा, इसको ऐसा लगा देना है। तो हो गया मेरा वीडियो। तो अभी देखिए कितना बदमाश है। ये करेंगे आ आ आ आ। तो अभी हो गया। तो प्लीज़ अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और घंटे को लगाकर ऑल का ऑप्शन ज़रूर सिलेक्ट कीजिएगा।